सकते हो कि ये जो गियर पे मार्किंग है वो आपके बॉडी के मार्किंग के साथ मैच हो रहा है। इसके साथ ही ये इसका ये आपको दिखाई दे रहा होगा। तो मतलब ये अभी टॉप डेड सेंटर पे है। टाइमिंग कैम का जो ये गियर है ये लगाएंगे। इसका टाइमिंग हो गया है सेट, इसको आप देख सकते हैं टॉप में है। ये इसके साथ मैच हो रहा है। तो एडजस्ट करेंगे इसका। सक्शन वाल है, दिखा दो। सक्शन वाल का क्लियरेंस होता है 0.05 एज पर बजाज मैनुअल सर्विस मैनुअल। ये इतना टाइट होना चाहिए कि जो फिलर गेज इसके बीच में डाला हुआ है वो हल्के से मूव कर सके। ये ज़्यादा लूज है, ये भी ज़्यादा लूज है। ये सही है। इसको अभी टाइट करेंगे, लॉक करेंगे। सक्शन साइड का टैपेट सेट हो गया है, तो अभी हम लोग नेक्स्ट करेंगे एग्जॉस्ट साइड का टैपेट। एज पर मैनुअल एग्जॉस्ट साइड का क्लियरेंस है 0.1 mm। एग्जॉस्ट साइड का ज़्यादा होता है क्योंकि उसका हीट अप ज़्यादा होता है बिकॉज ऑफ एग्जॉस्ट गैसेस, और उसके लिए एक्सपेंशन भी ज़्यादा होगा तो क्लियरेंस ज़्यादा चाहिए रहता है। प्रोसीजर सेम है, लॉक नट लूज़ करना है, उसके बाद टैपेट लूज़ करना है, उसके बाद 0.1 mm का फिलर गेज इंसर्ट करना है दोनों के बीच में, और इतना टाइट करना है कि फिलर गेज स्लाइटली मूव हो सके। चलो आगे का वीडियो हम लोग फास्ट फॉरवर्ड में देख लेते हैं ताकि आप लोगों का भी टाइम सेव हो सके।